आज का हमारा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फॉरवर्ड ब्लॉक किस वर्ष में सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थापित किया गया था? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, 1939। तो इससे संबंधित और अधिक जानकारी देख लेते हैं फ्रेंड्स। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के फॉरवर्ड ब्लॉक को 3 मई 1939 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा बनाया गया था। पार्टी भारत की स्वतंत्रता के पश्चात स्वतंत्र पार्टी के रूप में पुनः स्थापित हुई। इसका मुख्य गढ़ पश्चिम बंगाल में है। फ्रेंड्स आपको एक कम समय में अधिक जानकारी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी लगी होंगी फ्रेंड्स इसी तरीके का स्टडी मटेरियल और भी प्राप्त करने के लिए फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और सपोर्ट करें। साथ ही साथ में फ्रेंड्स ये वीडियो एक एजुकेशनल ग्रुप में अवश्य शेयर करें।